पहले नीडल का रॉड नीचे ले लेना भाई। नीचे ले लेने के बाद जो नीडल को जो होल है ना, इसके होल के ऊपर शटल का पॉइंट रहना, इसके होल के ऊपर रहना, और नीडल को लाइट टच होना शटल। अगर ज़्यादा टच हो गया तो सुइयाँ टूट जाते, अगर ज़्यादा गैप रहा तो टप्पे सिलवा ही नहीं आती। फिर वो देख लेके टाइमिंग मिलाना। टाइमिंग मिलाने के एक बार ऐसा उंगली लगा के टच कर लेना, टच हो रही नहीं हो। टच हो रही बोले तो पूरे शटल के स्क्रू टाइट कर लेना, टाइट करके स्क्रू लगा लेके स्टार्ट कर देना।